हेलो दोस्तों, देख सकते हो कितना बड़ा ट्रक आ रहा है। ये सऊदी अरब का है। तो आप लोग देख सकते हो, ये वॉल्वो इसको इंजन बोलता है। ये देखो टुसन कर रहा है, मतलब वो एक में नहीं हो रहा है। एक में नहीं हो रहा है तो दूसरा वॉल्वो लगा के उसको खींच के लेके आएगा। तो आप लोग वीडियो पे बने रहो। और ये माल बिगेस्ट ट्रक है। तो आप लोग लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो माय चैनल। देख सकते हो कितना रिस्क का काम है। बने रहे आप लोग साथ में। देखो कितना टायर है गाड़ी का।